ये आप देख रहे हैं महिंद्रा का 255 ट्रैक्टर। और पंजाब में या पूरे भारतवर्ष में आप कह सकते हैं कि ट्रैक्टर तो खेतों की शान हुआ करता है। बट वो खेतों की शान सालों साल चलती रहती है, वो काबिल तारीफ़ है। क्योंकि अब प्रोडक्ट अच्छा बना होगा ना तो वो सालों साल चलेगा। ये देखिए, ये इतना पुराना ट्रैक्टर है पर अभी भी चलती हालत में है। तो हैट्स ऑफ टू महिंद्रा, जो उन्होंने इतना लाजवाब चीज़ बनाई और इतने सालों से ये चलती आ रही है। ये देखिए पूरा इसका सिस्टम देखिए यार, ये गियर लीवर देखिए, ये बाकी का सिस्टम देखिए, यहाँ से देखिए इसका मीटर वाला सिस्टम जो है, सब कुछ ओल्ड से भी ओल्ड हो चुका है। ये देखिए पूरा, बट भाई साहब चल रहा है और अपना जो पर्पज़ है वो सॉल्व कर रहा है आज भी। वाह महिंद्रा वाह।